सो हेलो गाइज, वेलकम टू बैक माय अनदर वीडियो। दोस्तों, हम इस ब्लॉग वीडियो में आए हैं दिल्ली का जू चिड़ियाघर घूमने के लिए। ठीक है, तो ये मेरा फर्स्ट टाइम है चिड़ियाघर में। तो अभी जाएंगे, पहले टिकट लेंगे, उसके बाद एंट्री लेंगे। तो ये ब्लॉग वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है। ठीक है, तो पूरा एंड तक देखना। तो अभी हम टिकट लेंगे, फिर एंट्री लेंगे। ठीक है, तो पूरा अंदर का सीन दिखाऊंगा, तो वीडियो को लाइक कर दें। फिर हम चलते हैं आगे की ओर। फ्रेंड्स, ये टिकट काउंटर आप देख सकते हैं। ये अभी हम इसके अंदर हैं। टिकट, ये एंट्री गेट है, देख सकते हैं। तो इधर से आप जा सकते हैं, इधर है पूरा गेट है, पूरा ही अंदर जाने के लिए। तो अभी हम जाएंगे अंदर, टिकट लेंगे। देख सकते हैं एंट्री लाइन पूरा लगी है। सो फाइनली फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं टिकट हम ले लिए। टिकट का प्राइस है 40 रुपीज़, अगर एडल्ट है तो, अगर बच्चे तो 20 रुपीज़ का है। तो टिकट हम ले लिए, आप जाएंगे अंदर। धूप भी ज़्यादा थोड़ा है, चलो चलते हैं अंदर हम। गाइस, इसमें भी आप जा सकते हैं। अगर चलने में आपको प्रॉब्लम है तो इसमें आप जा सकते हैं। इसकी प्राइस है 70 रुपये, लेकिन हम पैदल ही आपको दिखाएंगे। ठीक है, पैदल घूमने में मज़ा हो रहा है, तो पैदल ही हम जाएंगे। तो चलो चलते हैं आप। सो फ्रेंड्स, चिड़ियाघर में वैसे तो खाने पीने का कोई मतलब वस्तु नहीं ला सकते, तो बैग वगैरह सब जमा हुए। खाने पीने को मतलब एंट्री बाहर ही पे, मतलब कुछ भी गुटखा पान मसाला होता है, ये सब नहीं ला सकते हैं। और खाने पीने के लिए तो कैंटीन बना अंदर में, तो खा सकते हैं, लेकिन बाहर का सामान नहीं ला सकते अंदर। तो ये है मतलब, तो कोई बात नहीं, अंदर हम खा लेंगे कुछ भी। ये दोस्तों गाइड मैप है, आप देख सकते हैं। हम यहाँ हैं, ये देख सकते हैं, अभी हम यहाँ हैं। तो ये गाइड मैप है, देख सकते हैं। ये कितनी मस्त है। सो फ्रेंड्स, चिड़ियाघर के कुछ इन्फॉर्मेशन बता देते हैं। ये ओपनिंग टाइम इसका 9 बजे है और क्लोज हो जाती है मतलब 4 बजे करीब। और ये फ्राइडे, एवरी फ्राइडे मतलब बंद रहती है यहाँ पे। अगर आना चाहो तो फ्राइडे छोड़ के आप हर मतलब डे आ सकते हो। तो हमें भी बहुत मज़ा आ रहा है। अभी हम पूरा जानवर को दिखाऊँ, बहुत ही बड़ा पूरा जानवर है यहाँ पे अभी। तो अभी हम स्टार्ट किए, अभी ट्रेलर है, मूवी तो बाकी है अभी। ठीक है, तो अभी पूरा जा रहे हैं, पूरा अंदर हम देख रहे हैं। बहुत ही बड़ा है चिड़ियाघर, ये जा रहे हैं अभी हम, देख सकते। बहुत धूप थोड़ा है, आदमी बहुत ही, संडे ज़्यादा भीड़ रहती है यहाँ पे। अब संडे आओगे ना, ज़्यादा भीड़ रहती है। तो दोस्तों, यहाँ आपको मिलेगा शेरपुछ बंदर और वनमानु, सांबर हिरन, देख सकते पहाड़ी हिरन, कृष्णमय और जन सुविधाएँ इस साइड में भी मिलेंगे। तो देख सकते हैं यहाँ पे आप निशान लगाए इधर की ओर, सब जा रहे हैं। गजब भी हम दिखाएंगे शेरपुछ बंदर, यहाँ अभी मिलेगा आपको शेरपुछ। यही रहा शेरपुछ बंदर है ये, अभी हम जूम करके भी दिखाएंगे। ठीक है, ये है पानी की साइड में जो 2 बैठे हम देख रहे होंगे, ये रहा।
मदन है फिर यार Don't overthink things, baby, 'cause I know that you do. You've been a stranger lately, and I know that's not you. Easy come, easy go, no need to fight about it. Easy come, easy go, no stress, I'm good without it. Easy come, easy go, let's keep it fun and simple. Easy come, easy go. Easy come, easy go, no need to fight about it. Easy come, easy go, easy go. You know my loving is no sweat, it's no sweat. It's no sweat, it's no sweat. It's no sweat, it's no sweat. It's no sweat, it's no sweat. सो गाइस, अगर आप चिड़ियाघर आने का प्लानिंग बनाते हैं तो दिल्ली से अगर आएंगे तो दिल्ली से मेट्रो में आएंगे प्रगति मैदान, ठीक है। तो प्रगति मैदान से वहाँ से बस या ऑटो ले सकते हैं जहाँ चिड़ियाघर के। तो 40 रुपीज़ टिकट है वहाँ से। वो बस से मतलब 10 रुपये लगे तो बस से आ सकते हैं आप। फिर यहाँ आप घूमें, मज़ा लीजिए घूम के अगर आते तो। सो फाइनली फ्रेंड्स, चिड़ियाघर पूरा विजिट कर लिए, बहुत ही मज़ा आया। जो भी बड़े बड़े जानवर थे, पशु पक्षी हम दिखा दिए लोग वीडियो। तो आई थिंक अगर वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना। और एंड अगर दिल्ली आप अगर आते हैं तो चिड़ियाघर जरूर आना, ताकि घूमने में बहुत मज़ा आता है यहाँ, ठीक है। और दोस्तों, अभी तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना, क्योंकि मैं ऐसे वीडियो अपने चैनल में लाते रहता हूँ। तो जल्दी मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो।